अरे अरे बच्चों, ये देखो, हमारे मिनी ट्रैक्टर तो खेतों में गए थे, लेकिन देखो देखो ये तो कीचड़ में हो गए। देखो कितना कीचड़ लगा है इनके ऊपर। चलो बच्चों, हम इनको साफ कर लेते हैं। बच्चों, यहाँ आगे एक बहुत बड़ा तालाब है। चलो हम इनको लेकर चलते हैं। चलो चलो, हम उसमें साफ कर लेंगे। अरे रुको रुको ड्राइवर रुको, ये देखो बच्चों, यहाँ तो एक मिट्टी का पुल आ गया। देखो देखो बच्चों, कितना बड़ा पुल है ये। अब ये ट्रैक्टर गाड़ियाँ कैसे पार करेगी। चलो बच्चों, हम एक एक करके पार करवाते हैं। पहले हम फोर्ड ट्रैक्टर को पार करवाएंगे। चलो चलो फोर्ड ट्रैक्टर, पहले आप पुल को पार करो, बड़े ही ध्यान से जाना होगा। चलो चलो। अरे अरे बच्चों, ये देखो, अरे जल्दी करो। अरे अरे, ये देखो बच्चों, हमारा स्वराज ट्रैक्टर आ रहा है। ये देखो बच्चों, हमने पुल को पार करवा लिया। चलो बच्चों, अब हम स्वराज ट्रैक्टर को लेकर आते हैं। चलो चलो चलो, ये देखो बच्चों, चलो स्वराज ट्रैक्टर को पार करवाते हैं। अरे ध्यान से, अरे अरे, ध्यान से, चलो चलो। अरे बच्चों, कितना बड़ा पुल है। चलो चलो, हम इसे पार करवा लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमारे दोनों ट्रैक्टर गाड़ियों ने पुल को पार कर लिया। चलो चलो, अब हम आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर। ये रुको रुको ड्राइवर रुको, ये देखो बच्चों, यहाँ तो कोई ट्रक गाड़ी मिट्टी के अंदर फंसी हुई है। देखो देखो बच्चों, ये ट्रक गाड़ी तो इन ट्रैक्टर गाड़ियों को लेकर जा रही थी, और देखो रास्ते में कैसे मिट्टी के अंदर दब गई। चलो बच्चों, हम इसे बाहर निकाल देते हैं। चलो चलो, और देखते हैं ये कौन कौन सी ट्रैक्टर गाड़ियाँ हैं। चलो बच्चों, ये देखो, ये तो फार्म ट्रैक्टर है। देखो देखो, कितना सुंदर है ये फार्म ट्रैक्टर। वाओ, कितना मस्त है। चलो बच्चों, ये देखते हैं। बच्चों, ये देखो, ये तो HMT ट्रैक्टर है। देखो देखो, कितना प्यारा है ये HMT ट्रैक्टर। देखो कितना मस्त है ये। चलो हम इसको यहाँ भी रख देते हैं, और देखते हैं बच्चों, ये कौन सी गाड़ी है। अरे बच्चों, ये देखो, ये भी HMT ट्रैक्टर है। देखो देखो, ये तो बहुत ही प्यारा है। चलो चलो, हम इसको यहाँ रख देते हैं बच्चों, और इस गाड़ी को हम जल्दी से बाहर निकालते हैं। चलो बच्चों, मिट्टी को साइड में करते हैं। चलो चलो, ये देखो बच्चों, ये गाड़ी तो कितनी बुरी तरह से मिट्टी में फंसी हुई है। चलो चलो, हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। चलो बच्चों, ये देखो, हमने इस गाड़ी को बाहर निकाल लिया। देखो देखो, ये तो सच में बहुत बड़ी गाड़ी है। चलो बच्चों, हम इन गाड़ियों को वापस लोड कर देते हैं। चलो चलो, ये देखो बच्चों, हमने फार्म ट्रैक्टर को लोड कर दिया। चलो चलो, अब हम इस गाड़ी को भी लोड कर लेते हैं। ये देखो, अब हम इसको भी लोड कर देते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, कितनी सुंदर लग रही है ट्रैक्टर गाड़ियाँ। देखो देखो बच्चों, कितनी प्यारी प्यारी गाड़ियाँ हैं। चलो बच्चों, आगे चलते हैं। अरे अरे रुको रुको, ये देखो बच्चों, यहाँ तो बहुत ही सुंदर सुंदर गाड़ियाँ खड़ी है। देखो देखो बच्चों, कितनी सुंदर सुंदर गाड़ियाँ हैं ये। चलो बच्चों, देखते हैं। ये देखो, कितनी सुंदर सुंदर गाड़ियाँ हैं। देखो देखो बच्चों, चलो देखते हैं। अरे बच्चों, ये देखो, ये तो HMT ट्रैक्टर है बच्चों। देखो देखो, कितना सुंदर है ये ट्रैक्टर। देखो देखो, चलो बच्चों, देखते हैं ये कौन सी गाड़ी है। चलो। अरे बच्चों, ये देखो, ये तो फार्म ट्रैक्टर है। कितना सुंदर है फार्म ट्रैक्टर। देखो देखो, कितना सुंदर फार्म ट्रैक्टर मिला। चलो बच्चों, देखते हैं ये कौन सी गाड़ी है। अरे अरे बच्चों, ये देखो, ये तो आशा ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, कितना सुंदर है आशा ट्रैक्टर। अरे अरे, ये देखो बच्चों, इन गाड़ियों के नीचे तो कितने सुंदर सुंदर टायर हैं। बच्चों, ये किस गाड़ी के टायर हो सकते हैं। यहाँ तो कोई गाड़ी। अरे अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ तो और भी गाड़ियाँ हैं। देखो देखो बच्चों, कितनी सुंदर सुंदर ट्रैक्टर गाड़ियाँ हैं यहाँ। चलो बच्चों, देखते हैं। अरे अरे बच्चों, ये देखो, ये तो जॉन डीयर ट्रैक्टर है। देखो देखो, कितना सुंदर है ये ट्रैक्टर। और ये देखो बच्चों,
ये तो फार्म ट्रैक्टर है। देखो देखो कितना सुंदर है ये फार्म ट्रैक्टर। और बच्चों ये देखो, ये तो HMT ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, HMT ट्रैक्टर कितना सुंदर है। कितनी सुंदर सुंदर है ट्रैक्टर गाड़ियाँ। लेकिन बच्चों ये क्या, इनके पीछे वाले तो टायर ही नहीं हैं। अरे अरे बच्चों ये देखो, ये टायर इन्हीं ट्रैक्टर गाड़ियों के हैं। चलो बच्चों हम इनमें अटैच कर देते हैं। चलो ये देखो बच्चों, हम इनमें इन टायरों की फिटिंग कर देंगे। चलो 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 जल्दी जल्दी से हम इन टायरों को अटैच कर देते हैं। इनको बच्चों रेडी कर देते हैं। देखो देखो कितनी सुंदर लग रही हैं ट्रैक्टर गाड़ियाँ। चलो हम इनमें टायरों की फिटिंग करते हैं बच्चों। ये देखो हमने ट्रैक्टर गाड़ियों के टायरों की फिटिंग कर दी। देखो देखो बच्चों कितनी सुंदर सुंदर ट्रैक्टर गाड़ियां हैं यहाँ। देखो कितनी सुंदर लग रही हैं। चलो बच्चों अब आगे चलते हैं। हमें हमारे दोनों मिनी ट्रैक्टर्स को साफ करना है। पता नहीं बच्चों तालाब यहाँ से कितनी दूर रह गया। चलो चलो ड्राइवर जल्दी चलो, चलो चलो आ जाओ आ जाओ। चलो चलो जल्दी चलो ड्राइवर जल्दी चलो। अरे अरे रुको रुको ड्राइवर रुको। ये देखो बच्चों, यहाँ तो एक JCB खड़ी है। देखो देखो बच्चों, ये JCB तो यहाँ मिट्टी की लोडिंग कर रही है। लेकिन बच्चों ये क्या, ये टायर किस गाड़ी के हो सकते हैं। अरे अरे बच्चों ये देखो, देखो देखो बच्चों, यहाँ तो जॉन डीयर ट्रैक्टर भी है। ये देखो जॉन डीयर ट्रैक्टर और HMT ट्रैक्टर मिट्टी की लोडिंग करने आए थे बच्चों। देखो लेकिन बच्चों ये मिट्टी के टीले पर ये टायर किस गाड़ी के हो सकते हैं। देखो देखो कितने सुंदर सुंदर टायर हैं ये। बच्चों देखो देखो ये किस गाड़ी के टायर हो सकते हैं। देखो चलो बच्चों हम इन टायरों को साइड में रख देते हैं। चलो और बच्चों हम इस JCB से इन ट्रॉलियों को फुल कर देते हैं। चलो बच्चों हम मिट्टी की लोडिंग कर देते हैं और इनकी ट्रॉली को भर देते हैं मिट्टी से। चलो चलो हम इनकी हेल्प करते हैं बच्चों। चलो अरे ये क्या बच्चों, इस JCB के नीचे तो कुछ आ गया है। चलो बच्चों देखते हैं यहाँ क्या हो सकता है। चलो चलो मिट्टी को साइड में करके देखते हैं। अरे अरे बच्चों देखो देखो, यहाँ तो कोई गाड़ी छिपी हुई है। चलो बच्चों देखते हैं ये कौन सी गाड़ी हो, देखते हैं। अरे अरे बच्चों ये तो मिट्टी के अंदर बुरी तरह फंसी हुई है। चलो बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो थार जीप है। देखो देखो बच्चों रेड कलर की थार जीप, कितनी सुंदर है ये थार जीप बच्चों। हमें इस मिट्टी के अंदर से मिली है ये थार जीप। अरे बच्चों ये टायर तो इसी थार जीप के हैं। देखो देखो लेकिन ये वाले टायर किसके होंगे। चलो देखते हैं बच्चों, यहाँ और भी गाड़ी हो सकती है। चलो चलो देखते हैं। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ तो एक और गाड़ी है। ये देखो बच्चों हमें थार जीप और मिली। देखो देखो बच्चों कितनी सुंदर है ये थार जीप। देखो देखो ये टायर इन्हीं गाड़ियों के हैं। चलो हम इसमें अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों हमने इन गाड़ियों के टायरों को अटैच कर दिया। चलो बच्चों JCB से मिट्टी की ट्रॉलियों को फुल कर देते हैं। चलो देखो बच्चों हमने मिनी ट्रैक्टर्स की ट्रॉलियों को फुल कर दिया है। ये देखो हमारे HMT और जॉन डीयर ट्रैक्टर की ट्रॉलियां फुल हो गई। चलो बच्चों अब हम आगे चलते हैं। हमें हमारे मिनी ट्रैक्टर्स को साफ करना है। पता नहीं बच्चों तालाब कितनी दूर है यहाँ से। हम मिनी ट्रैक्टर्स को क्लीन कर लेंगे बच्चों। चलो जल्दी चलो चलो। अरे अरे बच्चों ये देखो, बच्चों देखो देखो हम तालाब के पास आ गए। ये देखो बच्चों यहाँ तो कितना बड़ा तालाब है। और देखो बच्चों यहाँ तो दो दो गाड़ियाँ भी मिट्टी के अंदर हो पड़ी है। चलो बच्चों हम पानी से साफ कर लेते हैं। चलो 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 ध्यान से आना। ये देखो बच्चों, ओ देखो बच्चों हमारा फोर्ड ट्रैक्टर तो पानी के अंदर चला गया। चलो बच्चों हम इसको क्लीन कर देते हैं। चलो ये देखो बच्चों, ये देखो हमारा फोर्ड ट्रैक्टर तो एकदम से क्लीन हो गया। चलो बच्चों बाहर ले चलो, ट्रैक्टर गाड़ी बाहर आ जाओ, थोड़ी ताकत लगाओ। अरे अरे ये देखो बच्चों, चलो
ये देखो बच्चों, हमारी गाड़ी ट्रैक्टर गाड़ी तो बाहर आ गई। चलो बच्चों, अब स्वराज ट्रैक्टर को लेकर आते हैं। जो स्वराज ट्रैक्टर को हम पानी से क्लीन करते हैं। चलो चलो आजो आजो। ये देखो बच्चों, स्वराज ट्रैक्टर तो तालाब के अंदर चला गया। चलो बच्चों, हम स्वराज ट्रैक्टर को भी साफ कर देते हैं पानी से। चलो देखो देखो कितना गंदा हो गया ये ट्रैक्टर। देखो बच्चों, स्वराज ट्रैक्टर भी क्लीन हो गया। देखो देखो कितना सुंदर हो गया स्वराज ट्रैक्टर। चलो बच्चों, हम इसको बाहर निकालते हैं। चलो आ जाओ स्वराज ट्रैक्टर बाहर जल्दी से। ये देखो बच्चों, चलो चलो जोर लगाओ। चलो चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये देखो बच्चों ये देखो हमारे मिनी ट्रैक्टर्स तो कितने सुंदर हो गए। देखो देखो बच्चों, हमने इनको तालाब में क्लीन कर लिया। चलो बच्चों, हम उन गाड़ियों को भी साफ कर देते हैं पानी से। चलो बच्चों, ये देखो, ये तो ऑयल ट्रक है। देखो देखो बच्चों, चलो हम इसको साफ कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, कितना सुंदर है ये। चलो हम इसको यहाँ रख देते हैं। और ये देखो बच्चों, ये तो क्रेन है। क्रेन गाड़ी तो बहुत ही प्यारी है। देखो चलो चलो हम इसको तालाब के पानी से साफ कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, क्रेन गाड़ी तो एकदम से रेडी हो गई। देखो देखो, चलो हम इसको यहाँ रख देते हैं। ये देखो चलो बच्चों, अब हम घर चलते हैं। बाय बच्चों, वीडियो को लाइक कर देना बच्चों। बाय।